और आप सबको रिकमेंडेड है कि जब भी बडग्राम आए अताउल्लाह के पराठे ज़रूर खाएं। ये देखें क्या ज़बरदस्त बारिश हो रही है बडग्राम में और हम नहा के आए हैं, मसरूर भाई और मैं। मसरूर, अस्सलाम वालेकुम। हम कराची से लाहौर और लाहौर से मानसेरा और अब मानसेरा से बडग्राम की तरफ हमारा सफ़र शुरू होगा। वही है रिजवान की हम सफ़र। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये देख रहे हैं, आपको हम ये दिखा रहे हैं कि हम यहाँ से रवाना हुए हैं अभी मानसेरा से बडग्राम की तरफ, और न्याजी एक्सप्रेस में जैसे आपको पता है हम आए थे, और न्याजी एक्सप्रेस में ही हम बडग्राम जा रहे हैं मानसेरा से। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि 1.5 घंटे का रास्ता है लगभग हज़ारा मोटरवे M15 से मानसेरा से बडग्राम का। और इसका जो किराया है, अगर आप प्राइवेट गाड़ी भी लेते हैं तो 1500 से 2000 के दरमियान वो गाड़ी लेती है। कार्स यहाँ पे होती है मौजूद। और अगर आप कोच से जाते हैं तो लाहौर से तो 2300 रुपये न्याजी कोच का किराया है बडग्राम तक का, लेकिन मानसेरा से लगभग आप 300-400 रुपये में जा सकते हैं बडग्राम तक। बडग्राम जो है वो, इससे पहले कि हम आपको वहाँ तक पहुँचाएँ, पहले मैं आपको ये बता दूँ कि हम यहाँ पे जब ज़रा सा आगे बढ़े हैं तो हमारे पास एक थाकरा क्रिकेट स्टेडियम आया है मानसेरा का, जो हमारे उल्टे हाथ पे होता है N35 मोटरवे के। और इससे थोड़ा सा आगे जाके राइट साइड पे अलगाजी ट्रैक्टर भी आता है। फिर N45 से हम राइट टर्न लेते हैं और गांदिया बेला पे आ जाते हैं। गांदिया बेला भी इसको बाद लोग कहते हैं। ये जो गांदिया बेला है, ये जगह बड़ी ज़बरदस्त है और ये हिंदको का लफ्ज़ है लोकल लैंग्वेज में। बेसिकली ये भी एक गांव है जो यूनियन काउंसिल इनायताबाद में आता है, जो कि डिस्ट्रिक्ट मानसेरा में है। ये मेन कराकरम हाईवे पे वाक़ है और तकरीबन 7 किलोमीटर जो है वो डिस्ट्रिक्ट कैपिटल जो मानसेरा का है उससे ये इसका फासला है। अच्छा, इसमें जो है ये बड़ा एक मशहूर जो है ना शिव का टेंपल है, जो कि बहुत सदियों पुराना है, और वो उसको बहुत दूर दूर से जो हिंदू ज़ायरीन हैं वो इसका विज़िट करने भी आते हैं। इससे आगे हम थोड़ा बढ़ते हैं तो शंकियारी आता है रास्ते में। मानसेरा से बडग्राम जाते हुए शंकियारी भी यूनियन काउंसिल है एक मानसेरा डिस्ट्रिक्ट की और एक मेजर सिटी भी है। ख़ास तौर से ये चाय के बागात के हवाले से बहुत मशहूर है शंकियारी में। तकरीबन ये समझ लीजिए कि आप शंकियारी से हम जब लेफ़्ट टर्न लेते हैं N35 पे M15 की तरफ मोटरवे की तरफ, तो हमारे पास जलालकोट के थ्रू आगे जाके चनारकोट एक जगह आती है। चनारकोट हम वापसी में ठहरे भी थे। वापसी के सफ़र में हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे भी चनारकोट के बारे में। 4688 फीट बुलंद है चनारकोट। जी भाई, ये हम पहुँच गए हैं बडग्राम। ज़रा एक व्यू आपको दिखा देते हैं। बडग्राम में हम पहुँच गए और वहाँ लिखा हुआ भी है बडग्राम। अच्छा भाई, बडग्राम हम पहुँच गए हैं और अब हम यहाँ गाड़ी से जा रहे हैं होटल अपने। तो रास्ता बहुत खूबसूरत है, रास्ता भी आपको दिखाते हैं और फिर होटल पहुँच जाते हैं तो फिर बात करते हैं। ये शहर 2 तहसीलों पे मुश्तमिल है। बडग्राम और अलाई तहसील कहलाती है, जिसमें बन्ना, बतीला, बदकुल, बिहारी, जंबीरा, पश्तो, रशंग एंड सकरगाह जिसे हम कहते हैं वो इसमें आती है। 2005 का जो ज़लज़ला आया था उसमें यहाँ भी बहुत तबाही थी। 4-4.5 हज़ार लोग जहाँ बाग हो गए थे 2005 के ज़लज़ले में बडग्राम में। जी भाई, हम बडग्राम पहुँच चुके हैं और यहाँ बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बारिश हो रही है और हम इस वक्त आए हैं एक अच्छे से होटल में और यहाँ पे हमने नाश्ता किया है और पराठा भी खाया है बड़ा ज़बरदस्त। और यहाँ पे आपको दिखाते हैं, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बारिश हो रही है। ये देखें आप, यहाँ पे ये देख रहे हैं, आपको पीछे नज़र आ रहा है हाँ साहब चाय बना रहा है बड़ी अच्छी सी कड़क सी। और ये देखो मेरा दोस्त, क्या नाम है इसका, अताउल्लाह पराठे बना रहा है ज़बरदस्त तरीके से। और अभी हमने पराठे खाए चने के साथ, तो यकीन करें बहुत ही आला पराठे बनाते हैं ये। और आप सबको रिकमेंडेड है कि जब भी बडग्राम आए अताउल्लाह के पराठे ज़रूर खाएं। और क्या नाम है उनका जो चाय बना रहे हैं, गुल मोहम्मद के हाथ की चाय। अभी मैंने एक चाय पी ली है और एक चाय का और ऑर्डर दिया गुल मोहम्मद को। गुल मोहम्मद को भी आपको दिखाते हैं। ये गुल मोहम्मद साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ये देखें आप, और बारिश हो रही है बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, तो ज़रूरी है कि इस वक्त एक चाय और पी जाए। हमारे साथ एक मासूम आदमी जो कराची से चला था, यानी मसरूर आलम, वो यहाँ बैठे हुए हैं इस वक्त और मूँछों पे ताव पता नहीं क्यों दे रहे हैं, उससे अच्छा हाथ हिला रहे हैं। और
इसके साथ ही हम आपको बारिश भी दिखाते हैं ज़रा सी। अभी बाहर जाएंगे थोड़ी देर में तो आपको बारिश भी दिखाते हैं, ठीक है? ठीक है, ये देखें क्या ज़बरदस्त बारिश हो रही है बडग्राम में, और हम नहा के आए हैं मसूर भाई और मैं। मसूर भाई अस्सलाम वालेकुम। जैसे मैंने आपको बताया था कि हम लोग बडग्राम में हैं और बडग्राम KPK में है, और यहाँ पे एक बड़ी खासियत है, हम यहाँ फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमने ये देखा है कि बहुत घर से घर मिले हुए हैं और होटल भी इसी तरह के हैं कि आपको लगेगा पता नहीं कहाँ आप सुरंग में जा रहे हैं। तो ऐसे ही एक होटल में दोपहर को हम खाना खाने आए थे, अब शाम को दोबारा आए, आपको दिखाते हैं कि कैसा दर के अंदर है। चलो भाई, हाँ भाई, वहीं चले जाए। ये देख रहे हैं आप, ये अभी हम सीधे जा रहे हैं। यहाँ पे भी इनके रेस्टोरेंट्स के कमरों में दस्तरखान लगे हुए होते हैं। दिन में तो रोशनी थी, अभी शायद बंद किया हुआ है। इधर भी है। अब हम इधर से और अंदर चले आते हैं तो यहाँ एक और जगह आपको नज़र आएगी। ये देखें आप, इनकी सर्विस भी बहुत अच्छी है। बेचारा पहले ही लाइट फाइट जलाने जा रहा है, तो एक साहब यहाँ पहले लेटे हुए भी हैं। तो ये बडग्राम की एक खासियत है। अच्छा, ये खासियत आपको सऊदीया में बहुत मिलेगी। ये कल्चर आपको सऊदीया का बहुत कल्चर है कि वहाँ टेबल वगैरह नहीं होती और इसी तरह होती है। तो चले देखते हैं। खाना दोपहर को तो बहुत अच्छा था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। हम इसी तरह और अच्छी वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे, बनाते रहेंगे, पेश करते रहेंगे। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया।